जुमा से जुमा की सबसे ताकतवर तस्बीह, ये तस्बीह आपकी तकदीर बदल देगी, आपका मुकद्दर संवार देगी। अगर रात को ये तस्बीह इशा के बाद पढ़ी जाए तो सुबह सूरज निकलने से पहले उसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। अगर ये सुबह के वक़्त पढ़ी जाए तो मगरब होने से पहले पहले उसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। ये आप किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, फजर के बाद भी पढ़ सकते हैं, ज़ोहर के बाद भी, असर के बाद भी, मगरिब के बाद भी। यानी ये तस्बीह एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान में जितना सा वक़्त होता है इतने से टाइम में आपका मुकद्दर संवार देगी। सिर्फ 1 मिनट की ये तस्बीह है और जिसने भी पढ़ी है उसका मुकद्दर संवरा है, उसकी तकदीर बदली है। क्योंकि ये तस्बीह सिर्फ जुमातुल मुबारक के दिन की और जुमातुल मुबारक की रात की खास तस्बीह है। यानी आज शब जुमा है, सुबह जुमातुल मुबारक का दिन है, ये जुमा के दिन भी पढ़ सकते हैं, जुमा की रात। जिस तरह जुमातुल मुबारक का दिन सारे दिनों का सरदार दिन है, इसी तरह ये तस्बीह भी